रीयूनियन जैसा लग रहा है। इनमें से कुछ लोगों को मैंने ज्यादा टाइम से नहीं देखा। यहाँ पर जो भी लोग हैं, ये सब अपने टाइम के स्पीड और काई सिनाट थे। कम से कम 10 साल 15 साल पहले। अगर कोई 17 साल के जिमी का कंप्यूटर खोलकर उसके सब्सक्राइब चैनल्स को देखता तो लगभग ऐसा ही क्यूब दिखता। जब मैं छोटा यूट्यूबर था तब इसने मुझे फेस ज्वाइन करने नहीं दिया। लगता है हमसे बड़ी गलती हो गई थी। क्या अब ज्वाइन कर सकता हूँ? तुम YouTube के 5वें सबसे ज्यादा सब्सक्राइब चैनल हुआ करते थे। हाँ, शायद इस पूरे बॉक्स में सबसे ज्यादा मेरा ही ग्राफ गिरा है। शायद पूरे YouTube में। मुझे भी लगता है। फ्रेड YouTube पर 10 लाख सब्सक्राइबर्स पार करने वाला पहला चैनल था। Hey, it's Fred! अगर अब तक अनसब्सक्राइब नहीं किया तो 10 लाख डिजर्व करते हैं। आज तुम सब फोर्टनाइट वीडियोस देखते हो, लेकिन पहले हम कॉल ऑफ ड्यूटी वीडियोस देखते थे। 15 साल पहले YouTube इन लोगों के हाथ में था। चैड YouTube के को फाउंडर्स में से एक हैं। इनसे बड़ा लेजेंड होना मुश्किल है। मैंने स्टेज बनाया है, टैलेंट ये लोग लेकर आए हैं। इन क्रिएटर्स के बिना मैं आज यहाँ नहीं होता। इसीलिए 500 मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे होने की खुशी में ये मेरी तरफ से उन लोगों के लिए थैंक यू है जिन्होंने मुझे इंस्पायर किया। आपने YouTube नहीं बनाया होता तो अभी मैं वॉलमार्ट में काम कर रहा होता। ठीक है, शुरू करते हैं। फ्लोर बदलो। तुम्हारे सामने 5 लैम्बोर्गिनीज हैं, जिनमें से एक केक से बनी है। आगे बढ़ने के लिए आपको बस असली लैम्बोर्गिनी चुननी है। ओह, ये तो चल पड़े, मुझे पूरा बोलने भी नहीं दिया। लेकिन जरा सोचकर जगह चुनना, क्योंकि अगर केक लैम्बोर्गिनी चुनी तो बाहर हो जाओगे। 5 केक जैसे लग रही है। 5 पूरी केक लग रही है। नहीं, मैं 3 पर जा रहा हूँ। रुको, 3 केक नहीं है? 4 ही होगा, मुझे लगता है 4 है। भाई समझ ही नहीं आ रहा। मुझे भी नहीं पता नहीं चल रहा। 4 मुझे लगता है 4 वाली केक है। हाँ, मुझे लगता है 2 है। नहीं, 5 केक है। नंबर 3 को लेकर कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अगर मैं केक जैसी नहीं लग रही? नहीं, तुम ऐसे क्यों बोल रहे हो? पता कैसे लगाए? तरीका तो है। जिमी, मेरे पास रेड लैम्बो है, फिर भी समझ में नहीं आ रहा है। जिसने ये बनाया है उसने एकदम परफेक्ट काम किया है। सब असली लग रही है। मुझे लैम्बोर्गिनीज या कार के बारे में तो कुछ नहीं पता है। हाँ, लेकिन केक मुझे पता है। नंबर 2 तो बहुत टेस्टी लग रही है। मैं नंबर 2 पर हूँ और इसकी रिफ्लेक्शन देखकर सच कहूँ तो मुझे थोड़ा डर लग रहा है। 4 है जिमी, 4। क्यों? इसके विंडोज बाकियों जैसी नहीं चमक रही है। लाइट उतनी रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है। विंडोज थोड़ी अजीब है, कुछ तो ऑफ है। क्या हम 4 पर गए? मुझे लगता है हम 4 पर गए। जब भी कॉरिडोर डिजिटल वाले पास से देखने के लिए अपनी जगह से हटे तो किसी ने मौके पर चौका मार लिया और तुरंत जगह हथिया ली। रुको, इसने इसने चुरा तुम्हारी ली। जगह ले कोई ली। बात नहीं। फिर रोमन एटवुड ने भी एक जगह हथिया ली और उसके बाद डूड परफेक्ट ने भी। 4 केक है, मैं बच गया। फिर फिलिप डिफ्रैंको ने भी एक जगह हथिया ली। क्या सब अपनी चॉइस से खुश हैं? किसी को केक वाली लाइन चाहिए? ठीक है, अब पता लगाते हैं कि कौन इस गेम से बाहर होगा। क्या 2 है? रुको, कौन सी? यार कौन सी है? 5 केक नहीं है। मुझे लगता है नंबर 2 होगा। ओह नो, 4 है, 4। ओह नो, नहीं! हमें पता था ये गलत है, पर हम यहीं फंसे हुए थे। ये थोड़ी टेस्टी लग रही है, इसलिए समझ नहीं आया। नहीं, आप सब अब बाहर हो गए हैं। और जो लोग भी बचे हैं, अगले गेम के लिए आपकी टीम्स तय हो चुकी हैं। फ्लोर बदलो। अब आप सब टीममेट्स हो। अब हम पुराने YouTube की कुछ यादें ताजा करने वाले हैं। YouTube को बड़ा बनाने वाले कौन कौन से ट्रेंड्स थे? स्लाइम, आइस बकेट, सिनेमन चैलेंज। ले आओ। OG YouTube वीडियो हो ही नहीं सकती बिना वाटर बॉटल फ्लिप्स के। ओह इसमें तो मैं बहुत अच्छा हूँ। ये है YouTube हिस्ट्री के सबसे बड़े ट्रेंड्स में से एक। मेरे बच्चे खेलते हैं बॉटल फ्लिप। अच्छा, तो तुम्हें आइडिया है? ओह हाँ, बस वहाँ जाकर सबके सामने गड़बड़ मत कर देना, फिर ठीक है। डूड परफेक्ट के वाटर बॉटल फ्लिप ट्रिक शॉट्स पर 1 बिलियन से भी ज्यादा व्यूज है। अपनी टीम को क्या मैं एडवाइस बस दोगे? इन्हें बता रहा था कि बॉटल को कम घुमाना सबसे बड़ी गलती है। आपकी टीम से एक एक करके लोग आएंगे जब तक बॉटल फ्लिप लैंड नहीं हो जाता। पहली 3 टीम्स जिनके सारे 10 प्लेयर्स इस टेबल पर बॉटल लैंड कर देंगे आगे जाएंगे। आखिरी टीम बाहर हो जाएगी। ओह शूट। हर बार कुछ ना कुछ जिमी। ठीक है, गो। ग्रीन टीम पीछे रह गई। आराम से रोमन, टेंशन नहीं। हो गया। सही है। हर टीम ने 1 पॉइंट ले लिया है। ब्लू टीम आगे निकल गई। चलो कम ऑन केसी, तुम कर सकते हो। मैं बचपन में तुम्हारे ब्लॉग्स देखता था। तुम एक बड़ी इंस्पिरेशन रहे हो। जिमी तुम मेरा ध्यान भटका रहे हो। केसी, मेरे बचपन वाले दिल को मत तोड़ो। बचपन में तुम मेरे हीरो थे। एक बॉटल फ्लिप क्यों नहीं कर पा रहे? हो गया। यस, कम ऑन, चलो यार।
कम ऑन और बस ऐसे ही ऑरेंज टीम आगे निकल गई। ये है लॉयड एपिक रैप बैटल्स ऑफ हिस्ट्री से। ब्रो मिडिल स्कूल में हम आपके गाने बहुत सुनते थे। Algo trading explained in under 60 seconds. Algo trading is a simple way in which you can quantify your strategy so that it